अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ रवायती गाढ़ी और इंतहाई मज़ेदार कढ़ी पकौड़ा की ऐसी रेसिपी जो एक बार बना लें तो बार बार बनाने को दिल करेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कढ़ी का रंग, खुशबू, जायका बिल्कुल परफेक्ट है तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसे ख़ास टिप्स भी बताऊँगी जो अक्सर लोग मिस कर देते हैं। तो चलें बगैर किसी देर के शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक पतीला लिया जिसमें मुनासिब मिकदार में हमने ऑयल डाला। जब ऑयल गर्म हो जाए तो एक बड़ा टमाटर, एक प्याज लेकर इनका पेस्ट बनाकर इसमें शामिल कर दें। अब मैं इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दूंगी और हम इन सब चीज़ों को दरमियानी आंच पर अच्छी तरह भूनेंगे। यहाँ एक अहम बात यह है कि आपने इसे तब तक फ्राई करना है जब तक इसका पानी खुश्क ना हो जाए और ऑयल जो है बिल्कुल अलग सा नज़र ना आए। इस स्टेज पर असल जायका बनता है इसका। अब हम इसमें मसाले शामिल करेंगे जी। 2 चम्मच हल्दी, लाल मिर्च हस्बे जायका, नमक, चिली फ्लेक्स, गरम मसाला और खुश्क धनिया। अब इन तमाम मसालों को अच्छी तरह मिक्स करें और साथ थोड़ा सा पानी शामिल कर दें ताकि मसाले जलने ना पाएँ। अब इसे तब तक पकाएं जब तक ऑयल वाज़ह तौर पर ऊपर ना आ जाए। तो चलें जी, अब हम अपना पेस्ट भी बना लेते हैं। बेसन और दही के मिक्सचर के लिए मैंने एक बड़ा बाउल लिया है, इसमें 2 कप बेसन शामिल करेंगे हम। सबसे पहले मैं इसमें 1 कप बेसन और थोड़ी सी दही शामिल करके पानी डालकर हम इसको थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। तो उसके बाद फिर हम इसमें बाकी जो है ना 1 कप बेसन का और दही शामिल करेंगे। इसमें दही मैंने 1 किलो लिया था, जो हमने पूरी रेसिपी में इस्तेमाल करना है ना 1 किलो दही होना चाहिए सिर्फ। अच्छा जी, पहले थोड़ा सा बेसन लेकर हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स किया ताकि इसकी गुठलियाँ ना बन पाएँ और फिर इनको अच्छी तरह से हमने ब्लेंड कर लिया है। अच्छा जी, ये देखिए हमारा मसाला बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। इसका जो ऑयल है वो ऊपर आना स्टार्ट हो गया है, इसका कलर भी बहुत अच्छा हो गया है और खुशबू बहुत मज़े की आ रही है। इस टाइम पर इसकी बेस रेडी है। अब हम इसमें तैयार किया हुआ बेसन और दही का मिक्सचर शामिल कर दें। साथ साथ चम्मच हिलाते रहें ताकि बेसन नीचे ना लगे। अब इसमें 2 बड़े जग पानी के शामिल करें और अच्छी तरह मिक्स करें। अब पतीली को ढक दें और एक अहम ट्रिक आपको बता दूं, पतीली के किनारों पर आपने ना हल्का सा ऑयल लगा दें, इससे कढ़ी उबल कर बाहर नहीं आएगी और ये एक बहुत। अब कढ़ी को हम दरमियानी आंच पर पकने के लिए रख देंगे। तकरीबन आधे घंटे बाद जब मैं चेक करूंगी तो आप देखेंगे कढ़ी गाढ़ी होना शुरू हो गई और इसका रंग भी खूबसूरत आ रहा है। जब अब इसका पानी आधा रह जाए तो इसमें साबित धनिया शामिल कर दें। इसको दरदरा सा कर लें आप ना, इसकी कढ़ी में इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। अब हम इसमें 2 हरी मिर्चें शामिल कर देंगे साबित। मैंने इसमें हरी मिर्चें डाली हैं। दूसरी तरफ हम अपना तड़का भी तैयार कर लेते हैं क्योंकि हमारी जो कढ़ी है वो फाइनल स्टेजेस पर पहुंच चुकी है। तकरीबन 3 घंटे लगे थे मुझे कढ़ी बनाने में। आपने इसको मीडियम फ्लेम पर ही बनाना है ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आए और स्लो स्लो बनेगी ना। इसका घी जो हमने तड़का लगाया था हल्का सा पहले मसाले को, वो देखिए साइडों पे नज़र आना शुरू हो गया है और हमारी जो कढ़ी है इसका पानी भी खुश्क होता जा रहा है और ये थिक होती जा रही है। अच्छा जी, हमारा फाइनल स्टेजेस पे पहुंच चुका है सारा काम। तो मैं तड़का भी तैयार कर लेती हूँ इसे। अच्छा जी, तड़के में कुछ लोग साबित लहसुन इस्तेमाल करते हैं, ज़ीरा या खुश्क मिर्च इस्तेमाल कर लेते हैं, तो मैंने इसमें साबित लाल मिर्च इस्तेमाल की है। जब तक तड़का तैयार हो रहा है हम कढ़ी में पकौड़े शामिल कर देते हैं। और लें जी, हमारा दूसरी तरफ तड़का भी तकरीबन तैयार है और इसे गरम गरम कढ़ी में डाल दें और मिक्स करें अच्छी तरह से। फ़ौरन ढक दें तकरीबन 2 मिनट के लिए। इसको ना आप बंद करके रख दें ताकि तड़के का मुकम्मल जायका कढ़ी में शामिल हो जाए। तो लीजिए हमारी मज़ेदार, गाढ़ी और खुशबूदार कढ़ी पकोड़ा तैयार है। यकीन करें इसका जायका इतना ज़बरदस्त है कि सब उँगलियां चाटते रह जाएंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अपनी दुआओं में याद रखें। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। टेक केयर जी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और कमेंट्स बॉक्स में मुझे अपनी राय ज़रूर दिया करें।